दोस्तों, आज हम जानेंगे कि अपनी हड्डियों को कैसे तंदुरुस्त रखा जाए। कभी आपके घुटने या कूल्हे या फिर कोहनी से चलते फिरते उठते बैठते कटकट की आवाज आती है। क्या आप सोचते हैं कि ये कोई बड़ी बीमारी है? अरे नहीं, इस आवाज को डॉक्टरी भाषा में क्रेपिटस कहते हैं। ये हड्डियों के बीच में हवा के बुलबुले फूटने से होती है। अगर दर्द नहीं है तो घबराने की कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये आवाज दर्द के साथ आती है तो समझ लीजिए ये ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है। और बच्चों में हड्डियों की आवाज से तो बिल्कुल मत डरिए, ये तो हड्डियों में एक्स्ट्रा हवा के कारण होती है। अब बात करते हैं इस समस्या से छुटकारा पाने की। मेथी दाने का पानी, हल्दी वाला दूध और गुड़ चना, ये सब हड्डियों के लिए बहुत फायदेमंद है। थोड़ा आराम दो अपने हड्डियों को, अच्छा खाना पीना दो और टेंशन को कहो बाय बाय।